સુરતના અથવા પોલીસ મથકની હદમાં રહેતા અને બે આરોપીઓને પોલીસે વોન્ટેડ જાહેર કર્યા છે સુરતના ભેસાણ ગામ ખાતે રહેતા બોતેર વૃદ્ધની ગામમાં જમીન આવેલ છે જેના જમીનના બોગસ દસ્તાવેજ બનાવી જમીન માફિયાઓએ જમીન પચાવી પાડી હતી ટોળકીએ વૃદ્ધના આધાર કાર્ડ અને પાન કાર્ડ માં ફોટાઓ સાથે ચેડા કરી બોગસ દસ્તાવેજ બનાવ્યા બાદ જમીન ખરીદનાર પાસેથી ત્રણ કરોડ એકતાલીસ લાખ પડાવી લીધા હતા જો કે વૃદ્ધાને આ અંગે જાણ થતા સબ રજિસ્ટર કચેરીમાં વાંધા અરજી આપી હતી ભેસાણ ગામ પારસી ફળિયા ખાતે રહેતા અને પાલ ગ્રીન સિટી રોડ ગેલેક્સી સર્કલ પાસે નિશાલ શોપિંગ સેન્ટરમાં ઓફિસ ધરાવતા બોતેર વર્ષીય કુરુષ રુસ્તમજી પટેલની ભેસાણ ગામે જમીન આવેલી છે આ જમીન ઉપર ઝાકીર ગુલામ અલી નકવી અકબર નથુ મિયા કાદરી મુકેશ મનસુખ મેધપર અને પિયુષ કુમાર અને શાહની પચાવી પાડવા માટે પિયુષ શાહે અને પાન કાર્ડમાં પોતા ખાતે ચેડા કરી ઝાકીર અને અકબર મિયા ના ફોટાવાળા બનાવ્યા હતા બોગસ ના આધારે જમીનનો બરોબર સોદો કરી જમીન ખરીદનાર પાસેથી રૂપિયા ત્રણ કરોડ એકતાલીસ લાખ એકાવન હજાર પડાવી લીધા હતા આરોપીઓએ જમીનના દસ્તાવેજ બનાવી તેમાં કુરુશભાઈ પટેલની સહી કરી બોગસ પુરાવા ઉભા કર્યા હતા આ દરમિયાન કુરુશભાઈને તેમની જમીનના બોગસ દસ્તાવેજ બન્યા હોવાની ખબર પડતા તેઓએ તાકીદે નાનપુરા બહુમાળી બિલ્ડિંગમાં આવેલ હજીરા સબ રજિસ્ટર કચેરીમાં તેમની જમીન મામલે વાંધા અરજી આપી હતી જેથી મુકેશ અને જાકીર સબ રજિસ્ટર કચેરીમાં તેમની જમીનના બોગસ દસ્તાવેજ બનાવવા માટે ગયા હતા

और उन्होंने एक वादा अर्जी दी हुई थी सब रजिस्ट्रार में कि इस ज़मीन का कोई दस्तावेज़ कराने आए तो ये मेरा मोबाइल नंबर है ये मेरा एड्रेस है मुझे जान किया जाए तो सब रजिस्ट्रार के पास जब उस ज़मीन का दस्तावेज कराने के लिए पहुंचा तो उसने वादा अर्जी को देखा और सब रजिस्ट्रार ने एक्टिवली उनको फ़ोन किया फ़ोन किया तब पता लगा कि ये जो दस्तावेज करवाने के लिए आए हैं ये वो लोग नहीं हैं जिनकी वास्तव में वो ज़मीन है तो उन्होंने पुलिस को जान किया तो वहाँ पर उस समय एक आदमी जो ज़मीन के मूल मालिक के बिहाफ पे जमीन का दस्तावेज करवाने आया था उसका नाम जाकिर हुसैन है और ये वेरावल गिर सोमनाथ का रहने वाला है वो मौके पे पकड़ा गया दूसरा जो जमीन का दलाल था मुकेश मेंदपरा ये सर थाना एरिया में जमीन की दलाली का काम करता है वो मौके पे था वो पकड़ा गया और दूसरे दो लोग साथ में थे एक पीयूष शाह और एक अकबर करके अकबर गिर सोमनाथ का रहने वाला है ये दोनों वहाँ से पुलिस के आने से पहले भाग गए तो दो लोगों को अरेस्ट किया गया है और पूछताछ में सामने आया कि इन लोगों ने कई दिन से मार्च अप्रैल से ये लोग उस जमीन को देख रहे थे कि किस तरह से इसका दस्तावेज करवाया जाए पहले उन्होंने फेक डॉक्यूमेंट बनाए पहले उन्होंने आदमी ढूंढा कि जो ज़मीन का मूल मालिक है उसमें मिलती जुलती शकल का कोई आदमी चाहिए तो प्रारंभिक पूछताछ में सामने आया कि अकबर ने इसमें मदद किया कि ये आदमी एक वेरावल में है जिसके शक्ल उससे थोड़ी मिलती है तो उस आदमी को उन्होंने यहाँ पे बुलाया उसके नाम से आर बैंक में पहले अकाउंट खुलवाया ज़मीन के मूल मालिक के नाम पे और आधार कार्ड पैन कार्ड और वोटर आईडी ये तीनों फेक डॉक्यूमेंट बनाए जो अभी प्रारंभिक पूछताछ में इतना सामने आया कि वो अकबर ने बनवा के दिए पहले खाता इन्होंने आर में खुलवाया वो अकाउंट खुलवा के उन्होंने सूरत में ही जमीन एक दूसरी पार्टी को बेची थी उनसे पेमेंट भी ले लिया था पर किसी कारण से वो सौदा कैंसिल हो गया तो बाद में वो पैसा इन लोगों ने वापस कर दिया और अभी एक दूसरी पार्टी के साथ बात की और दूसरा अकाउंट खुलवाया उसके लिए एक्सिस बैंक में तो दो बैंकों में फोर्ज डॉक्यूमेंट के आधार पर उन्होंने अकाउंट खुलवाया और अभी करीब तीन करोड़ से ज़्यादा का अमाउंट तीन करोड़ इकतालीस लाख रुपए के आसपास वो पार्टी से उन्होंने अपने अकाउंट में रिसीव भी कर लिया उसके बाद वो दस्तावेज चौदह बीघा ज़मीन का भी दस्तावेज़ कराने जा रहे थे तो सब रजिस्ट्रार के यहाँ पहुँचे तो सब रजिस्ट्रार की तत्परता से मामला पुलिस के पास पहुँचा और अभी इसमें इन्वेस्टिगेशन चल रहा है टोटल तो जो जमीन है सर कितनी कीमत की और जो मूल मालिक है उसे किस तरह पता चला और जो उसका जो नाम धारण थे दूसरा बंदा बना उसका नाम क्या था टोटल चालीस बीघा ज़मीन है उसमें से चौदह बीघा का अभी सौदा हो रहा था और ज़मीन के मूल मालिक हैं वो पारसी हैं बुजुर्ग हैं उनका उन्होंने वादा अर्जी दी हुई थी इसलिए ये सब रजिस्ट्रार ने उनको कॉल किया और इस वजह से ये पूरा मैटर जो है वो सामने आया अभी दूसरे और पहलुओं की हम जाँच कर रहे हैं कि बैंक अकाउंट खुलवाने में उसमें पैसा डिपोजिट करने में किसी आदमी की भूमिका है या नेग्लिजेंस की वजह से हुआ है या किसी का इंटेंशन था इसकी भी जाँच कर रहे हैं और वहाँ से इसको लाने में जाकिर को या ये फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाने में और कोई लोग अगर उनकी भी संलिप्तता है तो उनकी भी हम तपाश कर रहे हैं जमीन के और वो खुद को माइंड में भी मेकअप कर रहा था कि मैं जो जमीन का मूल मालिक हूँ उसी तरह से बिहेव करना उसके से रिलेटेड ही जवाब देना उसको थोड़ा होमवर्क कराया गया था इन लोगों के द्वारा

भी अराउंड करोड़ के आसपास का जमीन नाइन्टी करोड़ से हंड्रेड करोड़ का जमीन ये चालीस बीघा जमीन अगर पूरे का सौदा होता तो मार्केट वैल्यू के हिसाब से कितने लोग इसमें तो अभी तक अभी तक चार लोगों को हमने एफ में नाम लिखा है उसमें से दो अरेस्ट कर लिए हैं बाकी हम तपास कर रहे हैं कि और कितने लोगों के इसमें मिली भगत हो सकती है तो उन सब एंगल पे जांच की जा रही है और अलग अलग टीम हमारी बनाई गई है इसमें तो जैसे ही इसमें प्रोग्रेस होती है जो जो आदमियों का कुछ भी इन्वॉल्वमेंट मिलता है तो आपको करते ये जो सर बनाए हैं वो है हाँ, उनसे कुछ अभी रिपोर्ट हमने मांगी है और अगर जरूरत पड़ी तो बैंक के अधिकारियों को बुला के पूछताछ करें